Are you here? Welcome back. Yes, sir. Yes, sir. Yes, Hafsa, do you want to ask something? Any other student has some question? Yes. Now we are starting the new chapter, that is hypothesis testing about the mean and proportion for two population, chapter 10. Basically, chapter 10, same like chapter 9. There is no major difference or big difference between chapter 9 and chapter 10. Just simply is that we will discuss the all those concepts of hypothesis about the mean and proportion against the two population, which we had discussed in chapter 9 as against a single population. The concept of two population is that two population mean if you want to compare the averages, or if you want to compare the parameter value of two groups, then use this procedure. For example, first section, inference about the equality of two means. Equality is, can be written as difference of two mean. Mu1 mean of the average of the first group is equal to the average of second group or not. Or you can write as mu1 minus mu2 is equal to zero. Basically, in chapter 10, we are extended our discussion of inference, extended the discussion of inference from single parameter to a single population to two population. First define the interval estimate and then define the hypothesis testing. Mean in case of two population, we are simultaneously define its interval estimate and hypothesis testing. Suppose this one, just see figure 10.1. Estimating the difference between two population means, suppose we have a population, first one is inner city store customers and second one is suburban city store customer. मतलब कोई large chain है और उसके जो departmental stores हैं, departmental stores are located inner city as well as suburban city, और they want to determine is there any big difference or on the average difference of the sales coming from inner city or suburban city or not. उनका इंटरेस्ट ये है कि जो स्टोर्स उनके शहर के अंदर है वो, या जो मजाफात के अंदर सब अर्बन सिटीज जिसको हम कहते हैं, साइड एरिया जिसको हम कहते हैं, साइड एरियाज के अंदर जो स्टोर्स हैं वहां से जो सेल आ रही है और जो इनर सिटी से सेल आ रही है, ऑन द एवरेज दीज टू सेल्स आर इक्वल आर नॉट. तो फर्स्ट वन इज वी हैव कंसीडर द पॉपुलेशन ऑफ इंटर सिटी कस्टमर, सेकेंड वन इज कंसीडर द पॉपुलेशन ऑफ suburban city. Mean of the first population is mean age of inner city store customer. Acha age ka comparison kar rahe hain, maine sorry upar detail nahi padhi thi, sales ka comparison nahi kar rahe, jo customers aa rahe hain inner city mein aur suburban city mein, to on the average jo ages hain of these customers are equal or not, this one.
mean one is equal to mean two. There is no difference between ages of customer at inner city as well as suburban city. और इसका जो alternative हो जाएगा, that is mean one is maybe greater than, maybe less than, or might be unequal to mu two. Mean all three possibilities for hypothesis. First one is a two tail or maybe one tail, lower and upper tail. And then select the sample from both population. N1 is the sample size from inner city customers, and N2 is the sample size from suburban city customers. And compute the sample mean, that is x bar 1 and x bar 2. And difference of the sample mean is the point estimate of mu 1 and mu 2. And these samples are selected independently from the both population. This one is the formula for interval estimate. I will written these this formula on whiteboard later on. And this one is the procedure test statistics used to test the hypothesis testing about the mean. And section 10.2 is same like section 10.1. Basic difference is that in 10.1 we have assumed that our population means are known, and in case of 10.2 population means are unknown. Then use the t statistics is used to compute the double estimate as well as hypothesis testing about the equality of mean. And this one is the sigma x bar 1 x bar 2, and its degree of freedom is depend upon this one. Mean this one is the degree of freedom for two mean when for testing or for inference about the two mean when sigma 1 and sigma 2 are unknown. This one S1 square over N1 plus S2 square over N2 divided by this term. And this is formula for hypothesis testing. Okay. Is the whiteboard is visible in front of you? Yes, sir. Chapter 10, inference about two mean. Section 10.1, simultaneously discuss 10.1 and 10.2. Suppose we want to draw the conclusion. First step, formulate H0 and H1, as we want to, our objective is to draw the conclusion about the equality of two populations, that is mu1 equal to mu2, maybe mu1 is less than or equal to mu2, or mu1 is greater than or equal to mu2, first option, versus alternative hypothesis H of A, which is defined as mu1 is unequal to or greater than or maybe less than by mu2. This one, first one is called two tail, and last one is last two are called one tail hypothesis. This hypothesis, yes, Ashvi. अच्छा, आप ड्यूरिंग द क्लास फ्रीली मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कोई आपके पे रिस्ट्रिक्शन नहीं है किसी किस्म की भी। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा की बात, या मतलब फर्दर एक्सप्लेनेशन चाहते हैं, तो आप यू कैन फ्रीली आस्क मी द क्वेश्चन। सही है सर। दिस वन mean 1 minus mean 2, this one can be written as mean equality of the two mean is also written in the form of difference of the two mean, that is
if difference is zero, this means both averages are same, or maybe less than or equal to zero, or maybe greater than or equal to zero. ये zero जो है ना, this one is called D naught. इसके लिए आपकी book में term जो use की गई है, other than zero भी number हो सकता है. मतलब अभी तो आप one possibility is that we want to draw the draw the hypothesis against the difference of the two mean equal to zero. Our second option is other than zero. Other than zero is number is noted by D naught. And similarly, alternative hypothesis also written. In difference form can also written in this form, greater than, less than, or equal to D naught, or maybe called this term as a zero. Then test statistics, जो 10.1 का केस है आपका, 10.1 में ये first step is same. इंटरवल एस्टिमेट पे बाद में आते हैं, पहले मैं हाइपोथेसिस से बताता हूं. 10.1 में हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि सिग्मा 1 एंड सिग्मा 2, पहला केस जो था हमारा, दैट इज पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन सिग्मा 1 एंड sigma 2 are non. In case of non-standard deviation, use z as a test statistic. This one, z is written as, in case of non-standard deviation, x bar, it's a sample estimate. That is difference of the two sample mean, x bar 1 minus x bar 2 minus value of mu naught is replaced by value of the difference, that is d naught, over sigma over x bar 1 into x bar 2. Sigma over x bar, if you recall this one, sigma x bar standard deviation about the sampling distribution of single mean is defined as sigma by root of n. This value can be written as, aise hi likhte the na aap, jo denominator term thi for hypothesis about single mean, this can be written as sigma square over n and whole under root. Same baat hai na ye. इस टर्म को ऐसे लिख सकते हैं आप, आर यू अंडरस्टैंड? सिग्मा बाय अंडर रूट एन कैन बी रिटन एज इन दिस फॉर्म, एम आई राइट? जी सर अब सही है. सिमिलरली ये है, दिस वन इज द स्टैंडर्ड एरर ऑफ द सैंपलिंग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मीन, सिंगल मीन. इन केस ऑफ टू मीन, स्टैंडर्ड एरर इज रिटन इन इन दिस फॉर्म, that is sigma 1 square. देखिए ना, दो मीन है तो दो पॉपुलेशन है. फर्स्ट पॉपुलेशन की वेरियंस डिवाइडेड बाय इट्स सैंपल साइज, जैसे ये है वेरियंस डिवाइडेड बाय सैंपल साइज, प्लस सेकंड पॉपुलेशन की वेरियंस. बेसिकली इसी को ये है सिंगल के लिए, इसको अगर आप 1 और 2 लगा के एक्सटेंड कर दें तो दिस वन फॉर स्टैंडर्ड एरर ऑफ द सैंपलिंग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिफरेंस बिटवीन टू मीन. तो दिस वन इज यूज फॉर टेस्ट स्टैटिस्टिक. अच्छा, जो थर्ड स्टेप है वो मैं मेंशन नहीं कर रहा, मतलब रिजेक्शन रूल का, वो सेम है एज वी डिस्कस इन अर्लियर चैप्टर्स, फॉर्मुलेशन ऑफ रिजेक्शन रूल is same as we discuss in
under p value approach and also under critical value approach. मतलब वन टेल और टू टेल के बिल्कुल उसी स्टेप्स को फॉलो करेंगे. अगर स्टैटिस्टिक्स जी यूज हो रहा है तो अंडर जी यूज करेंगे, अगर स्टैटिस्टिक्स टी यूज हो रहा है या डिस्ट्रीब्यूशन टी की यूज हो रही है देन टी यूज करेंगे. तो देयर इज नो नीड टू फर्दर एलाबोरेट रिजेक्शन रूल इन केस ऑफ डिफरेंस बिटवीन टू बीइंग सेम एज डिस्कस in 9.3 in section 9.3 and 9.4 kyunki main bhi sath isme difference between two mean bhi explain karunga, isme dono maine explain kar diye. 9.4 elaborate karta hai for non standard deviation for unknown and 9.3 elaborate karta hai for unknown standard deviation. ओके अब हम आते हैं 10.2 पे. ये तो मैंने लिखा है 10.1 के अगेंस्ट. 10.2 को मैं कलर चेंज कर देता हूँ. सपोज हाइपोथेसिस ऊपर सेम बनेगा. सपोज वी आर कंसीडर दैट पॉपुलेशन स्टैंडर्ड, इफ वी कंसीडर दैट पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन सिग्मा 1 एंड सिग्मा 2 आर अननोन. अच्छा आपकी क्लास के साथ जो है ना, ऐसे पहले मैं आज तो फर्स्ट क्लास है आपकी इस वीक की. मैंने सेक्शन ए और बी के साथ लास्ट 3 डेज मतलब डेली 2 क्लासेस ली हैं ऑनलाइन. तो सेक्शन ए में अच्छी डिस्कशन स्टूडेंट्स करते हैं ऑनलाइन क्लास के अंदर भी. आपकी क्लास में ये ठीक है कि पार्टिसिपेशन मतलब स्टूडेंट्स कम है, लेकिन पार्टिसिपेशन होनी चाहिए आपकी. ऑनलाइन क्लास है, जाहिर है आप बैठे हैं, आपके ये चीज़ें नहीं हैं और आप जब तक मतलब खुद से मतलब क्वेश्चन रेज नहीं करेंगे या आप पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, इन्वॉल्व नहीं होंगे क्लास में, तो अल्टीमेटली क्लास का एनवायरनमेंट नहीं बन सकेगा. सर न्यूमेरिकल कोर्स है ना, न्यूमेरिकल कोर्स है ना सर, थ्योरी वाला होता तो फिर मतलब के थोड़ा बहुत पता होता और बंदा पार्टिसिपेट करे. इसमें तो प्रैक्टिस करेंगे सर, फिर क्यूरी वगैरह होगी तो बंदा वो पूछेगा ना आपसे. लेकिन पार्टिसिपेशन लेकिन आज पूरी क्लास के अंदर जो मैंने कुछ स्टूडेंट्स को कहा है वो उनकी पार्टिसिपेशन हुई है. मतलब आपकी साइड से फ्रॉम स्टूडेंट साइड 0% पार्टिसिपेशन है. इंशाल्लाह करेंगे सर. नॉमिनेट किया उसने कुछ कोई बात कर दी है क्लास में, तो आप कोशिश करें कि आप पार्टिसिपेट करें और मतलब आपका कॉन्फिडेंस भी इंप्रूव होगा, आपकी स्किल्स भी इंप्रूव होंगी. जी जी सर, प्लेटफॉर्म होता है ना सर, में बेसिकली तो ये प्लेटफॉर्म है ना आपके पास. तो यस सर, आई होप कि all of you active in future, all of you actively participate in, show their active participation in the online classes. Okay जी. Yes sir. Sure sir. Students देखे ना अभी अवैस है, ये पहले भी courses पढ़े हैं इसने, मेरे पास भी पढ़े हैं, वैसे भी इसने courses पढ़े. आप शायद अवैस है भी, पास आउट है ना अभी. Alumni graduate sir. अच्छा एलुमनाई ग्रेजुएट, एलुमनाई से. ओके तो मतलब पार्टिसिपेट करें, कोशिश करें कि आपके पास ये जो 1 मंथ है आप अपनी एक्टिव पार्टिसिपेशन हो. वैसे भी जो सीनियर स्टूडेंट्स होते हैं उनसे हम ज्यादा एक्सपेक्ट कर यस सर पार्टिसिपेट करेंगे. यस सर, ही इज द मोस्ट सीनियर स्टूडेंट सर. चलें आप इनको सीनियर समझ के इनकी पार्टिसिपेशन एक्सेप्ट कर लें या अपना क्लास फेलो समझ के ऑब्जेक्टिव. हम तो कहते हैं ना पार्टिसिपेट करें सर. वी वुड एनकरेज हिम. रिपीट करें क्या कह रहे हैं सर? हम तो कहेंगे कि अवेश भाई जो है ना पार्टिसिपेट करें. पार्टिसिपेट बिल्कुल पार्टिसिपेट करें, सारे स्टूडेंट्स के लिए है कि वो पार्टिसिपेट करें क्लास के अंदर. ठीक है, इससे आपको फील होगा कि आप मतलब 3 आवर जो स्पेंड किए हैं, यू विल लर्न लॉट ऑफ थिंग्स. ठीक,
in subject side as well as other side. एक तो curriculum development होती है, एक non curriculum development होती है. तो students के लिए जो informal मतलब discussion है वो बड़ी effective हुआ करती है हमेशा. जो बातें किताबों में लिखी जाती हैं वो जाहिर है बहुत सारी प्रैक्टिस के बाद मतलब चीजें डिफाइन होती हैं बुक्स की. और स्टूडेंट्स को भी, स्टूडेंट्स को क्या, टीचर्स को भी सही तरीके से अंडरस्टैंड करने के लिए मतलब मल्टीपल टाइम चीजों को करना पड़ता है. ऐसा कभी भी नहीं होता कि फर्स्ट टाइम में सिर्फ एक मेथड समझ में आ जाता है कैसे करना है, कुछ चीजें बना जहन में रख लेता है. लेकिन जो इनफॉर्मल डिस्कशन है वो हमेशा इफेक्टिव होती है. और इनफॉर्मल डिस्कशन आपके इन फ्यूचर में आपकी आपकी ग्रोथ के लिए, आपके एक्सपोजर के लिए आपको काम आएगी. जी बिल्कुल सर. ओके, नाउ इन सेक्शन 2, सेक्शन 10.2, कंसीडर सिग्मा 1 एंड सिग्मा 2 आर अननोन. दिस वन इन केस ऑफ अननोन स्टैंडर्ड डेविएशन यूज टी डिस्ट्रीब्यूशन विथ टेस्ट स्टैटिस्टिक्स अगेंस्ट हाइपोथेसिस अबाउट द डिफरेंस बिटवीन टू मीन इज डिफाइन एज टेस्ट स्टैटिस्टिक. The statistics is defined as t is equal to its sample estimate, that is x bar 1 minus x bar 2, mean difference of the sample mean is the point estimate of difference of the population mean. Same like x bar is the sample mean for mu, then x bar 1 minus x bar 2 is the, so the x bar is the point estimate for mu. Similarly, x bar 1 minus x bar 2 is the point estimate for mu 1 minus mu 2 minus d naught divided by sigma 1 and sigma 2 are unknown, then sample standard deviation are used as a substitute of sigma 1 and sigma 2. This one, that is s1 square over n1 plus standard deviation sample, standard deviation from second sample S2 square divided by second sample size N2. This one means sigma 1 and sigma 2 are replaced by S1 and S2. And this T statistics is defined as degree of freedom. वैसे T statistics की degree of freedom chapter 9 में क्या थी? What is the degree of freedom in T statistics in chapter 9? Yes. N minus one, sir. N minus one. देखिए ये degree of freedom आपने पढ़ी है. तो अगर आप ये n minus one थी for one in case of testing about single mean. तो इसको जब हम extend करेंगे तो ऐसे बन जाएगी ना, n one minus one plus n two minus one. तो ये add अगर दो sample हम लें उसमें जा रहा है, एक पॉपुलेशन थी, एक सैंपल ले रहे थे. नाउ वी हैव टू पॉपुलेशन एंड वी हैव ड्रॉन टू डिफरेंट सैंपल विद डिफरेंट साइजेस. फर्स्ट वन इज n1, सेकंड वन इज n2 फ्रॉम बोथ पॉपुलेशन. देन दिस वन इज रिटन एज n1 प्लस n2 इन माइनस 2. ये डिग्री ऑफ फ्रीडम बननी चाहिए उसको एक्सटेंड करके. तो इस डिग्री ऑफ फ्रीडम को भी हम असल में ना यहाँ दो केसेस आ जाते हैं. एक केस ये होता है कि जो सैंपल है वो जो मतलब एक पॉपुलेशन से दो सैंपल ड्रॉ किए गए हैं, तो सिग्मा वन और सिग्मा टू दोनों के लिए हैं तो अननोन लेकिन सेम है. सेम के केस में आप ये यूज करेंगे डिग्री ऑफ फ्रीडम. ठीक, टी स्टैटिस्टिक्स इट्स डिग्री ऑफ फ्रीडम इज एन वन प्लस एन टू माइनस टू व्हेन सिग्मा वन एंड सिग्मा टू अननोन बट इक्वल, अननोन बट इक्वल. और अगर वो इक्वल नहीं है तो फिर ये डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला है, इसको मैं यहाँ राइट अप करता हूँ.
is defined as S1 square divided by N1, ये बुक में लिखा हुआ था, प्लस S2 square over N2 and whole square is सारी टर्म पे divided by 1 divided by N1 minus 1 into S1 square over N1 plus 1 divided by N2 minus 1 into बड़े मतलब पैटर्न से चल रहा है फॉर्मूला। आप देखें ऊपर जिस टर्म का होल स्केयर लिया है, नीचे उनके इंडिविजुअल का स्केयर है, मतलब नीचे आप उनके स्केयर को सम सॉरी स्केयर करके सम कर रहे हैं। ये जो टर्म है S1 ओवर N1 होल स्केयर, ये होल स्केयर ऊपर, तो यहाँ पे भी ये स्केयर है, इस वन इज आल्सो S1 स्केयर ओवर N1 S1 square over N1 whole square. This one is S2 square over N2 whole square. S2 S2 square over N2 whole square, ठीक है। तो ये ऊपर ना इनके स्केयर का सम है और नीचे ये नहीं, ऊपर जो है वो सम्स का स्केयर है और नीचे स्केयर्स का सम है। नहीं, ये 60 नंबर है, ये पूरी वैल्यू जो है ये डिग्री ऑफ फ्रीडम है, ये डिग्री ऑफ फ्रीडम है। और इसका केस ये है कि व्हेन सिग्मा 1 एंड सिग्मा 2 आर, दो पॉसिबिलिटीज हो सकती थी कि वो अननोन है बट इक्वल, इक्वल को मैंने पहले डिफाइन कर लिया है, ये अननोन बट अनइक्वल। व्हेन सिग्मा वन एंड सिग्मा टू आर अनइक्वल, एंड सिग्मा टू आर अनइक्वल, ये स्पेशल सा केस है अनइक्वल का, ठीक। अनइक्वल में ये डिग्री ऑफ फ्रीडम होगी और इन केस ऑफ इक्वल में ये डिग्री ऑफ फ्रीडम होगी n1 plus n2 minus 2। इसके बाद आपके पास जो थर्ड स्टेप है पी क्रिटिक रिजेक्शन रीजन का, वो मैं पहले से डिस्कस कर चुका हूँ, वो सेम है जो कि हमने 9.4 में पढ़ा, ठीक है। इसको मुझे लिखने की जरूरत नहीं है, वी हैव ऑलरेडी डन। टी के केस में जो टी का ये यहाँ मैं लिख चुका हूँ ऑलरेडी के the procedure for drawing the rejection rule is same as we discussed in 9.4. T के केस में आपके पास 9.4 यूज होगा और Z के केस में 9.3 का जो P value जो प्रोजेक्ट वैल्यू होगी। Now we are moving towards the numerical question regarding testing about difference between two means. फर्स्ट एक्सरसाइज है, क्वेश्चन नंबर 7 को रीड करेंगे, रीड प्रॉब्लम 7। यस, एनीवन वांट टू रीड प्रॉब्लम 7? यस सर। कंज्यूमर रिपोर्ट्स uses a survey of readers to obtain customer satisfaction ratings for the nation's largest retailers. Each survey respondent is asked to rate a specified retailer in terms of 6 factors: quality of product, selection value, checkout efficiency, service and store layout. An overall satisfaction score summarizes the rating for each respondent with 100 meaning.
the respondent had completely satisfied in terms of all six factors. Sample data representative of independent samples of Target and Walmart customers are shown below. Sir, A mein pooch raha hai ke formulate the null and alternative hypothesis to test whether there is a difference between the population mean customer satisfaction scores for the two retailers. Sir, B bhi padho. Yes, padho. Assume that the experience with the consumer report satisfaction rating scale indicates that a population standard deviation of 12 is a reasonable assumption for both retailers. Conduct the hypothesis test and report the p-value at a 0.05 level of significance. What is your conclusion? C mein puch raha hai, what retailer, if either, appears to have the greater customer satisfaction? Provide a 95% confident interval for the reference between the population mean customer satisfaction score for the two retailers. Explain that. Sir, isme do companies di hui hain sir, retailers USA ke mostly matlab ki jaye ye satisfaction score jo hai so wo hame bata raha hai ki सैंपल दिया हुआ है सर 100 जो है सो टारगेट और वॉलमार्ट का 100 नहीं सर सॉरी सैंपल जो है सो 25 है टारगेट का और वॉलमार्ट का 30 और मीन 79 है टारगेट का 71 वॉलमार्ट का है सर इसमें सर अल्टरनेटिव और नल हाइपोथेसिस का पूछ रहा है सर सेटिस्फेक्शन स्कोर किसका ज्यादा है On the average satisfaction score किसका ज़्यादा है ना? जी सर। देखिए ये ऐसे है कि consumer report use a survey of the readers to obtain the customer satisfaction rating for nation largest retailers मतलब retailers के according जो satisfaction है customers की उस सेटिस्फेक्शन को मेजर किया है इन टर्म्स ऑफ स्कोर्स ईच सर्वे रिस्पोंडेंट इज आस्क्ड टू रेट अ स्पेसिफाइड रिटेलर इन टर्म्स ऑफ सिक्स फैक्टर मतलब जो आप स्कोरिंग कर रहे हैं स्टोर की वो कर रहे हैं कस्टमर्स को आपने सिक्स ऑप्शन दिए फर्स्ट ऑप्शन इज क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट इसको रेट करें कि ये पर्टिकुलर उसको बता दिया कि आप जिस भी जो रिटेलर्स है उसके अगेंस्ट आपने मतलब रेटिंग करनी है क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट सिलेक्शन मतलब दो आपके पास हैं इनमें से आपने बताना है कि आप चूज करते हुए किसको बेस्ट स्कोर करेंगे वैल्यू चेक आउट एफिशिएंसी के अगेंस्ट सर्विसेज एंड स्टोर लेआउट ठीक है चेक आउट एफिशिएंसी समझते हैं ये सिक्स फैक्टर है क्वालिटी के फैक्टर हैं जी सर चेकआउट एफिशिएंसी मतलब के सर इनमें काउंटर्स होते हैं ना सर जल्दी मतलब के पेमेंट वगैरह जो है सो जिनकी जल्दी होती है क्यूज वगैरह नहीं होती जिनकी जिसके ज्यादा काउंटर्स होंगे कैश काउंटर्स तो जल्दी जल्दी जो है सो जी सर चेकआउट एफिशिएंसी और ओवरऑल सर्विसेज भी हैं ओवरऑल सर्विसेज का मतलब है कि उसकी आउटलुक कैसी है आपको जो उन्होंने प्रोडक्ट की प्लेसमेंट है वो किसी स्पेसिफिक ऑर्डर के साथ है या नहीं वहाँ का स्टाफ है वो कोऑपरेटिव है या नहीं बहुत सारे मतलब फैक्टर्स है ना और उसके बाद लास्ट में स्टोर लेआउट ये स्टोर लेआउट भी बड़ा इफेक्टिव होता है बहुत सारे लोग जो होते हैं वो शॉप में हो या स्टोर्स को उसके लेआउट को देख के उसको सेलेक्ट कर लेते हैं समझते हैं कि ये लेआउट अच्छा है तो प्रोडक्ट भी अच्छी होगी इम्पैक्ट आता है ना कस्टमर पे तो हर चीज का क्लाइंट पे कस्टमर पे हर चीज का इम्पैक्ट आता होता है ओके ओवरऑल सेटिस्फेक्शन स्कोर समराइज द रेटिंग फ्रॉम ईच रिस्पोंडेंट विद 100 मीनिंग द रिस्पोंडेंट इज कंप्लीटली सेटिस्फाइड एंड कंप्लीटली सेटिस्फाइड इन द इन टर्म्स ऑफ ऑल सिक्स फैक्टर्स अगर किसी की एवरेज 100 आ रही है किसी रिस्पोंडेंट की इट्स मीन के वो जो पर्टिकुलर रिस्पोंडेंट है कंप्लीटली सेटिस्फाइड सैंपल डेटा रिप्रेजेंटेटिव इंडिपेंडेंट सैंपल ऑफ द टारगेट
एंड द वॉलमार्ट कस्टमर, दीज आर द नेम ऑफ कस्टमर्स, ठीक है, टी कॉल, उसने कैपिटल टी यूज किया, दिस वन इज द नेम ऑफ कस्टमर, सॉरी नेम ऑफ रिटेलर, सैंपल ऑफ द टारगेट एंड द वॉलमार्ट कस्टमर्स आर शोन एज टारगेट रिटेलर से यू हैव सेलेक्टेड 25, सैंपल ऑफ 25 कस्टमर, एंड वॉलमार्ट से यू हैव सेलेक्टेड 30 कस्टमर्स, एंड सैंपल मीन, ये जो सैंपल मीन है ना 79, बेसिकली दिस वन इज ए सैंपल मीन, इस स्कोर की एवरेज है, जो 25 इंडिविजुअल, देखिए फर्स्ट का कोई स्कोर होगा लेस देन 100, 100 तो जाहिर है कोई भी मतलब कंप्लीटली सेटिस्फाई तो कोई नहीं होता किसी एक से, लेकिन चांस है कि 100 भी आ सकता है, लेस देन 100 आपके पास 25 वैल्यूज है, उन 25 वैल्यूज के अगेंस्ट जो एवरेज आई है वो है 79, सिमिलरली सैंपल एवरेज फ्रॉम सेकेंड सैंपल इज 71. Formulate the null and alternate hypothesis to test whether there is a significant difference between population mean satisfaction score of for the two retailers or not. Yes, banaye iska hypothesis. There is a significance difference. Yes, form null and alternate hypothesis. First, write the given data. Problem 7. We have given that sample sizes. Sample mean. Second sample, 75, 71, and the last population standard deviation. ये भी part में है. मैं इसको यही भी लिख रहा हूँ. Population standard deviation for both data set. Is 12 same sigma 1 and sigma 2 both are equal to formulate type yes kisi student ne banaya hypothesis formulate the null and alternate hypothesis that is there any significant difference between scores of rating scores of the customer against the two retailers. Yes, anyone want to share the hypothesis? Okay, देखिए significant difference.
अगर आप ये बनाए ना मीन वन इक्वल टू मीन टू, दिस मीन देर इज नो, दोनों रिजल्ट अगर इक्वल है मतलब ऑन द एवरेज जो सेटिस्फेक्शन लेवल है अगेंस्ट फर्स्ट रिटेलर एंड ऑल्सो अगेंस्ट सेकेंड रिटेलर इज सेम, इसको मैं ये कहूंगा दिस वन ऑल्सो रिटन एज मीन वन माइनस मीन टू इक्वल टू जीरो, मीन नो सिग्निफिकेंट डिफरेंस इन सेटिस्फेक्शन स्कोर, नो सिग्निफिकेंट इनसिग्निफिकेंट का वर्ड है जिसके लिए आप यूज करते हैं, नो सिग्निफिकेंट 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 डिफरेंस ठीक है, इफ ऑन द एवरेज स्कोर्स आर इक्वल देयर इज नो सिग्निफिकेंट डिफरेंस, ऑन द अदर हैंड एच ए इज म्यू वन इज अनइक्वल टू म्यू टू मीन देयर इज अ सिग्निफिकेंट डिफरेंस, जब वो दोनों वैल्यूज ऑन द एवरेज इक्वल नहीं है इसका मतलब है वो डिफर कर रही है, म्यू वन माइनस म्यू टू इज अनइक्वल टू जीरो टोटल बनेगा और दिस मीन सिग्निफिकेंट डिफरेंस, नो का वर्ड नहीं है सिग्निफिकेंट, कंप्लीट लिख लीजिएगा आप सिग्निफिकेंट डिफरेंस एग्जिस्ट सिग्निफिकेंट डिफरेंस एग्जिस्ट ओके, ये ए पार्ट आपका बी पार्ट से है यस सर बी, ये अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस में मीन वन माइनस मीन टू नॉट इक्वल टू होगा ना, नॉट इक्वल टू जीरो, नॉट इक्वल टू जी, नॉट इक्वल, नॉट इक्वल टू जी सर, दिस इज नॉट इक्वल टू ओके, टू फाइंड द पी वैल्यू, पी वैल्यू के लिए आप सबसे पहले टेस्ट स्टैटिस्टिक कंप्यूट करें, टेस्ट स्टैटिस्टिक एस सिग्मा आर नॉन सिग्मा वन सिग्मा टू आर नॉन देन यूज द जी स्टैटिस्टिक्स, टेस्ट स्टैटिस्टिक्स आपका बनेगा, जब मैं फॉर्मूला नहीं लिख रहा ऊपर तो फॉर्मूला लिखा हुआ है उसमें डायरेक्ट वैल्यू पुट करूंगा, जी का जो फॉर्मूला भी ऊपर मैंने इन केस ऑफ नॉन स्टैंडर्ड डेविएशन लिखा है, एस सिग्मा वन एंड सिग्मा टू आर नॉन वन एंड सिग्मा टू आर then z is defined as z is x bar 1 minus x bar 2 direct value put karna 79 minus 71 d naught which is equal to difference 0 yahan pe over sigma 1 square स्केयर रूट ऑफ सिग्मा वन स्केयर 12 स्केयर एन वन 25 प्लस सिग्मा टू स्केयर, सिग्मा टू इज ऑल्सो 12 डिवाइड बाय 25 यस आंसर निकालिए इसका, आंसर बताएं इसका, ये पहले नीचे स्क्वायर रूट वाला टर्म ले लेना और ऊपर तो 4 आ रहा है 4 को डिवाइड कर दो, 4 डिवाइड बाय दिस
sir, 2.35. Yes. Sir, Z is equal to 2.357. 2.357. जी सर. चलें सेवन है तो उसको 2.36 कर देते हैं, टू डेसिमल तक. तो देखिए आपका टू टेल है, तो टू टेल में आप यूज करें कोई भी एक साइन यूज कर सकते हैं. ग्रेटर यूज कर लें, पॉजिटिव है ना तो ग्रेटर यूज करते हैं. ये वैल्यू पॉजिटिव आई है, अगर नेगेटिव होती तो फिर आप लेस यूज कर लें. टू पॉइंट, ये आगे बिल्कुल सेम वही कॉन्सेप्ट है जी के आंसर पे. जी चाहे आपका सिंगल मीन के स्टैटिस्टिक के अगेंस्ट आए, और सेकेंड ऑप्शन इज इधर द जी इज कंप्यूटेड फ्रॉम द फॉर्मूला फॉर डिफरेंस बिटवीन टू बी. तो 2.36 के राइट का एरिया आपको चाहिए, टेबल आपको प्रोवाइड करेगा 2.36 के लेफ्ट का एरिया. मुझे बताएं देख के क्या है. व्हाट इज द वैल्यू दैट टू लेफ्ट ऑफ 2.36. व्हाट आर द चांसेस दैट एनी पर्टिकुलर वैल्यू इज फॉल लेफ्ट ऑफ 2.36. क्या रही वैल्यू? टू पॉइंट थ्री सिक्स 0.9911. दिस वन 0.99. इसको वन से अगर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो योर आंसर इज 0.00. ये हो गया आपकी पी वैल्यू अंडर वन टेल. तो फॉर टू टेल सिंपली मल्टीप्लाई बाय टू. फॉर टू टेल टू क्रॉस 0.0089, which is equal to, yes, multiply it. So 0.0178. 0.0173. ठीक है, तो आप इसको देखें 1% पे ये रिजेक्ट होगा अल्फा. ठीक, 1% से हायर है पी वैल्यू, और 5% पे ये सॉरी कैन नॉट रिजेक्ट, और 5% पे कैन बी रिजेक्ट. As alpha is 5%, conclusion क्या होगा? P value is less than by alpha, 5%. So then we can reject H naught. So conclusion as P value is less than by this value is less than by alpha. ठीक? Our P value less than by alpha, then reject H naught. ये सारा वही same procedure है. अगर आपको इसको critical value से करना पड़े then we can reject H naught of अगर इसी क्वेश्चन को आपको क्रिटिकल वैल्यू से करना पड़े और के साथ, तो क्रिटिकल वैल्यू में सिंपल ये आपका we reject H naught if Z is greater than by Z alpha by 2 or Z is less than by Z alpha by 2 माइनस साइन के साथ. तो वो अल्फा अगर आपका 5% आई तो ये दोनों वैल्यू आती हैं 1.96 एंड प्लस 1.96. दिस नंबर इज 1.96. तो देखें जी की कैलकुलेटेड वैल्यू आई है 2.36. तो 2.36 1.96 से हायर है, इट मीन वी कैन रिजेक्ट एच नॉट. सेम कंक्लूजन आएगा अंडर क्रिटिकल वैल्यू अप्रोच. अच्छा, इसके सी पार्ट पे ये है कि सबसे पहले हम कॉन्फिडेंट इंटरवल निकालते हैं, फिर मैं उसकी पहली स्टेटमेंट एक्सप्लेन करता हूँ. सी पार्ट, 95% कॉन्फिडेंट इंटरवल रिक्वायर्ड है फॉर डिफरेंस बिटवीन टू मीन. 95% कॉन्फिडेंट इंटरवल, सारा डाटा हमने कैलकुलेट किया हुआ, सिंपल वैल्यूज पुट करनी है फॉर
mu 1 minus mu 2, this one, as general formula jo hota hai wo x bar 1 minus x bar 2 plus minus z alpha by 2 into sigma x bar 1 into sigma this one matlab jo denominator mein term likhi thi humne sigma 1 square over n 1 plus sigma 2 square over n 2 ठीक है ये नंबर ऐसे आएगा तो ये देखिए डिफरेंस कितना आ रहा है 4 17 नहीं 4 नहीं आएगा ये आएगा 79 माइनस 71 इज इक्वल टू 8 दिस डिफरेंस इज 8 और 95 के अगेंस्ट है ना तो 95 के अगेंस्ट वैल्यू होती है 1.96 ये हम ऑलरेडी कंप्यूट कर चुके हैं ये नंबर क्या निकाला था आपने डिनोमिनेटर वैल्यू क्या आई थी जब आपने टेस्ट स्टैटिस्टिक्स में आपके पास लिखी होगी ये वैल्यू निकाली है ना आपने इसका आंसर क्या था यस देख के बताएं इसका आंसर क्या है ये सॉल्व कर लें 12 कॉमन आ जाएगा ये 25 और 30 है n2 जो कि 30 है 2.39 ये 30 लिखा है ना आपने ये मेरे से बाय मिस्टेक 25 लिखा गया सेकंड जो है वो 30 है सेकंड सैंपल साइज 30 है क्या आ रहा आंसर वेल कॉमन आ जाएगा 1/25 1/30 सर 3.249 30 के साथ 2.49 नहीं डायरेक्ट नहीं सर इस रिजल्ट को डायरेक्ट यहां पर 3.249 आगे आपने दो वैल्यूज कंप्यूट कर लेनी है सर आई थिंक 2.46 आएगा 246 सर 2.46 आएगा सर जी सर 2.46 जो रिजल्ट आएगा कैलकुलेशन के बाद वो आपने लिख दिया Our objective is that to understand the concept. So then you have two values possible, first and second. That is lower limit and this one is a upper limit. So confident level about the mean आ जाएगा. अच्छा अब देखिए मैंने एक आपसे question बताएं इसके answer मुझे बताएं. अभी मैंने एक आपसे relationship between 9.3 के end पे एक छोटा सा topic जो है वो discuss किया था relationship between interval estimate एंड हाइपोथेसिस टेस्टिंग मुझे इसका आंसर बताएं सारे का नंबर क्या आया इसको 8 में से माइनस करें तब भी आंसर बताएं और प्लस का भी आंसर बताएं यस सर एक 12.84 आ रहा है 882 12.84 अपर आएगी वैल्यू 82 12.84 तो लोअर वैल्यू क्या आ रही है सर 3.18 3.18 और सर ये ऊपर जो आपने 3.246 लिखा है ना ये एक्चुअली 2.246 है 2. अच्छा जी सर देख लीजिएगा मुझे तो स्टूडेंट्स ने 3. लिखा है आप इसको देख लीजिएगा सर ये ऊपर जो जी सर जस्ट ये लास्ट हमारा इसको आप देख लीजिएगा देखिए मैंने भी आपसे डिस्कस किया था कि आपके पास जो अंडर एच नॉट वैल्यू है हाइपोथेसाइज वैल्यू वो जीरो है म्यू वन माइनस म्यू टू की जो वैल्यू है दिस वैल्यू इज जीरो
as mu 1 minus mu 2 is equal to 0. 0 is region mein to nahi hai na, not belongs to, matlab not belongs to confident interval. Agar ye belong karta confident interval mein to we cannot reject, aur agar ye belong nahi kar raha to it mean we can reject H naught. That is, we can reject H naught. We can reject. Sir. Yes. Sir, 12 baje class start hogi. Sir, kindly attend us then. Complete okay question. ठीक है. As zero is not belong to this interval, then we can reject H naught. यही conclusion आपने ऊपर भी दिया था. और अगर ये can not का तब होगा, अगर suppose इसका difference होता 4 और वो इसमें fall कर रहा होता, then we can not reject this. मैं आपके attendance call कर लेता हूँ, आप मुझे reply करें. कुछ students हैं वो बिल्कुल end में आके enter हुए हैं अभी. Class तो आपको पूरी लेनी चाहिए ना. मैं आपके नेम कॉल कर रहा हूँ, आप जस्ट मुझे अपनी प्रेजेंस शो करें. शहूद अहमद शेराज प्रेजेंट सर. शहूद अहमद प्रेजेंट सर. शिराज प्रेजेंट सर. शुजात हुसैन काश्मीर जफर. शुजात हुसैन सर प्रेजेंट. सर ताशी काशफीन आर यू हियर. उसने मैसेज किया आपको टेक्स्ट में भी. सर वो प्रेजेंट है. मैं उसके बिहाफ पे बोल रहा हूँ सर. उसके उसका वॉइस का इशू आ रहा है इसीलिए. ओके शिताद काशफीन आबिद हुसैन अकबर अली प्रेजेंट सर. आबिद हुसैन अकबर अली. अकबर अली प्रेजेंट सर. आबिद हुसैन बोथ आर प्रेजेंट. अरशद अली दानियाल हुसैन. अरशद प्रेजेंट. दानियाल सर. दानियाल थे उनकी क्लास है तो सही है. दानियाल प्रेजेंट है. ठीक है. फैज मोहम्मद गुफरान अहमद प्रेजेंट सर. अहमद गुफरान अहमद प्रेजेंट सर. फैज मोहम्मद प्रेजेंट सर. फैज आप कब आए हैं क्लास में? सर मैं शुरू में आया था पर वो कनेक्टिविटी इशू हो गया था यहाँ पर. थोड़ा सिग्नल का इशू था, लाइट का इशू था. फिर अभी स्टूडेंट बाकी भी डिस्कनेक्ट होते रहे. वो सर कनेक्टिविटी का इशू था, फिर वो सिग्नल ही नहीं थे. अभी आए तो फिर से मैं आ गया. ओके मैं आपकी आज तो अटेंडेंस मार्क कर रहा हूँ, लेकिन स्टूडेंट बाकी भी डिस्कनेक्ट होने के बावजूद ऐड होते रहे, फ्रीक्वेंटली ऐड होते रहे. अब जो गुफरान सर एंड अप ख्याल रखेंगे. अफसा एंड हसनैन सर. हसनैन अब्बास प्रेजेंट सर. हीरा शौकत मोहम्मद मुताहर प्रेजेंट सर. हीरा शौकत प्रेजेंट. हीरा प्रेजेंट सर. हीरा आप सिर्फ इसी क्लास में या सेक्शन ए और बी में भी हैं नोट? सर मैंने स्टार्टिंग में क्लासेस बी में ली थी दो क्लासेस, फिर उसके बाद से मैं सी में हूँ. मेरा बी वाली क्लास में क्लैश आ रहा है किसी और कोर्स के साथ. आपने भी ऑनलाइन क्लास किसी और सेक्शन में भी ली है? नहीं ऑनलाइन मैंने किसी में नहीं ली. मैंने फिजिकल क्लासेस ली थी बी सेक्शन में बिल्कुल स्टार्टिंग में. मेरा क्लैश आ रहा था तो मैंने सी में. मोहम्मद नदीम है ना? मोहम्मद अवैस जी. मोहम्मद नदीम प्रेजेंट सर. मोहम्मद अवैस सर प्रेजेंट. मोहम्मद अवैस प्रेजेंट सर. मुजाहिद अकबर राशिद हुसैन प्रेजेंट सर. राशिद प्रेजेंट सर. ओके
साजिद खान सलमान अहमद साजिद खान प्रेजेंट सर सलमान अहमद प्रेजेंट सर वजाहत हुसैन बकास मलिक प्रेजेंट सर बकास प्रेजेंट जैन बुखारी यस सर प्रेजेंट सर शुजात का लगा है सेनेट शुजात आई हैव मार्क योर प्रेजेंट ऑलरेडी मार्क सर ये अटेंडेंस सीएनएस पे लग रही है सर यस सलमान अहमद प्रेजेंट सर सलमान कर दिए मैंने मार्क कर दिया पता नहीं सर मैंने कर चुका हूं मार्क कर दिया मैंने अनाउंस किया थैंक यू वेरी मच होपफुली इंशाल्लाह वी मीट ऑन टुमारो एट 9 एएम सर सर एलएमएस के किए क्या होगा सर क्या कह रहे हैं आप एलएमएस पे एनरोल करने के लिए किए सीएमएस पे एनरोल करने एलएमएस पे सर ये लर्निंग तो चले मैं बनाऊंगा अकाउंट तो फिर आपको मैं उसकी की शेयर करूंगा आप लोगों को सब्जेक्ट को एलएमएस पे तो क्रिएट करूंगा मैं then I will share the enrollment key with you. Thank you very much.